स्टूडेंट्स आई वुड लाइक यू टू पार्टिसिपेट एंड मेक इट अ इंटरेक्टिव सेशन बिकॉज जितना ज्यादा आप क्वेरी पूछेंगे जितना ज्यादा आप पार्टिसिपेट करेंगे उतना ज्यादा आप सीखेंगे. तो आई वॉन्ट दिस डेलिब्रेशन दिस सेशन टू बी वेरी इंटरेक्टिव. यू कैन यूज द चैट बॉक्स टू आंसर क्वेरीज एंड टू रेज एनी क्वेश्चन इफ यू हैव. ओके सो नाउ वॉट वी आर गोइंग टू लर्न टूडे. सो आई विल बी टीचिंग यू हाउ टू फॉर्मेट द रॉ डेटा इन टू अ स्ट्रक्चर डेटा यूजिंग सम शॉर्टकट कीज. एंड एक करेक्शन मैं यहाँ पे करना चाहूंगा, हम जब एक्सेल सीखते हैं तो हम एक्सेल माउस के साथ चलाते हैं. आज मैं आपको बताऊंगा कि बिना माउस के आप कैसे एक्सेल को वर्क कर सकते हैं, एक्सेल में वर्क कर सकते हैं. सो आई एम जस्ट रिमूविंग दिस वर्ड फ्रॉम हियर. वी विल बी गोइंग टू लर्न हाउ टू यूज एक्सेल विथ शॉर्टकट कीज विथ कीबोर्ड एंड नॉट माउस. सेकेंडली वी विल सी हाउ टू कन्वर्ट स्ट्रक्चर डेटा इनटू टेबल्स एंड इट्स इंपॉर्टेंस. We will learn how to create a pivot table and how to use it for data analysis. And then we will see how to create slicers and why they are better than filters. What is the difference between a slicer and filter? And finally, we will learn how to create financial statements from trial balance by using pivot table. So, बहुत सारा चीजें मैं करना चाहता हूँ आपके साथ. जितना time permit करता है और जितना आप सुनना चाहेंगे उतना हम deliberation रखेंगे. So let us start. Okay, now my question to you all is, agar aapke screen pe dikh raha hai, can you see something is wrong with this data? Aapko kya nazar aa raha hai is data mein? Kuch pareshani hai ya bilkul theek hai data? Agar hame is data pe kaam karna hai to hum kar sakte hain. I want your participation in the chat box. Is the data perfect to work with to start with, or we need to do something? F8. Okay, Swati has mentioned F8. Okay, so Swati, can you just mention what happens when we press F8? See, hum Excel ki duniya mein ghus gaye hain. Change the cell size. Very good. I've started getting some responses. So Excel ki duniya mein formulas hain, shortcut hi shortcut hai. लेकिन हमें शॉर्टकट को कैसे यूज में लेना है, फॉर्मूले कैसे याद रखना है, वो मैं आज आपको सिखाना चाहूंगा. हम शुरुआत इससे करेंगे, बेसिक से, और हम धीरे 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 बढ़ते हुए जाएंगे प्राइवेट टेबल की तरफ. तो आप लोगों ने बिल्कुल सही बताया कि जो डेटा है ये प्रॉपरली फॉर्मेटेड नहीं है. आप देखेंगे कि हमें जो नाम है, नेम है, वो नहीं क्लियरली नजर आ रहे हैं, कुछ ना कुछ मिसिंग हो रहा है. इनवॉइस नंबर नहीं आ रहा है, यहाँ पे एक हेडिंग में मिसिंग है, हेडिंग ही मिसिंग है, और ये कुछ नंबर आ रहे हैं, हम पता नहीं लगा पा रहे ये क्या है. Can anyone tell me in the chat box what does cell this column D indicate? Date. Very good, Swati. It is a date, but date ki number format mein aa rahi hai. Date is coming in the number format. Okay, we'll see how to convert it. Then we have amount, then we have due on, and we have overdue days. Ki jo days hai iske aage kuch points aa rahe hain. So the data is not formatted data. So now today we will learn how to format this data using shortcut keys and without touching a mouse. मैं आज माउस बिल्कुल नहीं टच करने वाला हूँ. मैं आपको सिखाऊंगा कि डेटा को फॉर्मेट कैसे करना है without using a mouse. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, we will select this table. Control A is the key to select it. And when you select it, then you have to press Alt H O I. Can you see the magic on the screen? You can use the chat box and write yes. अगर आपको कुछ change नजर आ रहा है screen में तो जो हमारे column की width है वो automatically क्या हो गई है, adjust हो गई है, और हम clearly देख सकते हैं cell में जो content था. Basically, yes, Alt H O I. See. This is a formatted data. मैंने next sheet में सारे commands लिख रखे हैं. ये sheet आपके साथ share हो जाएगी. I will share the link to this sheet in the chat box also. So you can download it. But now focus here on learning things. आप पहले इसमें समझो यहाँ पे चीजों को, आपको ये sheet मिल जाएगी for your practice. So सबसे पहले हमने क्या किया, हमने data select किया control A से. उसके बाद मैंने width adjust करी
Alt H O I say. Then, as rightly pointed out, date was missing. So I'm just mentioning date here. अब प्रॉब्लम यह है कि डेट जो आ रही है नंबर फॉर्मेट में आ रही है, मुझे इसको कन्वर्ट करना है डेट में. उसके लिए हम क्या करेंगे, we will select this particular column. Can anyone write in the chat box how to select the column without touching the mouse? Anyone in the chat box, how we can select the date column without touching the mouse? Okay, very good. So Ajit has given the answer, shift control and down arrow. Very good. Shift control और down arrow जब हम दबाते हैं तो ये जितना हमारा टेबल में कंटेंट है ये उन्हीं कंटेंट्स को सेलेक्ट करता है. अदरवाइज अगर आप कंट्रोल और स्पेस बार दबाएंगे तो पूरा कॉलम सेलेक्ट हो जाएगा, लेकिन आप देख सकते हैं ये कॉलम कहाँ तक सेलेक्ट हो जाएगा, डेटा जहाँ नहीं है वहां तक, पूरे एंड जितना भी एंड कॉलम है सारे रोज सेलेक्ट हो जाएंगे, हमें वो नहीं करना है. तो हमारा जो एग्जैक्ट करेक्ट ऑप्शन आपने बताया वो है शिफ्ट कंट्रोल एंड डाउन एरो. Now the next task is to convert this number into date. So can you help me guys? क्या बता सकते हैं कैसे कर सकते हैं हम इसको? Okay, let me help you. Alt H N. Format cell. Yes, right. Format cell is the option, but we are learning shortcut keys now. So मैं आपको एक चीज एक ट्रिक सिखाना चाहूंगा. यहाँ पर जब आप ऑल्ट की प्रेस करते हैं आपको स्क्रीन पे दिखेगा कि जितने भी मेन्यू ऑप्शन है ये जो मेन्यू बार है हमारी होम की होम टैब्स कहते हैं टैब्स इंसर्ट पेज लेआउट ये सब ये एक्टिवेट हो जाते हैं जैसे ही आप ऑल्ट की दबाते हैं. मेन्यू प्रेस दिस ऑल्ट की दीज ऑल गेट एक्टिवेटेड. And you can find out कि after alt key के बाद जब हम home key दबाएंगे alt h तो you can see that you will see different command shortcut on the screen itself. आपको कुछ भी याद नहीं करना है, आपको सिर्फ concentrate करना है, देखना है और चीजों को बहुत आसान बनाना है. Excel एक aeroplane जैसे है, एक हवाई जहाज है, लेकिन हम उसको cycle के जैसे काम में लेते हैं और cycle के जैसे काम में लेते हैं वहां तक भी ठीक है, लेकिन कई लोग क्या करते हैं कि cycle को कंधे पे उठा के फिर चलते हैं. तो एक्सेल साइकिल नहीं है, एक्सेल इज अ एरोप्लेन और आपको उस स्पीड से एक्सेल में काम करना आना चाहिए. ओके, नाउ ऑल्ट एच मैंने प्रेस करा, उसके बाद मैंने प्रेस करा एन तो हमारे पास फॉर्मेटिंग खुल गई और यहां से हम डेट फॉर्मेट सेलेक्ट कर लें. सो यू कैन सी दिस डेटा हैज बीन कन्वर्टेड इनटू डेट. उसके बाद इन दिस कॉलम वी वॉन्ट इट टू रिप्रेजेंट इन फॉर्म ऑफ रुपीज, ये अमाउंट है तो अमाउंट में कॉमा डॉट ये सब चीजें होनी चाहिए. तो अगेन आई यूज द शॉर्टकट की ऑल्ट एच और आप देखेंगे कि कॉमा के नीचे आपको के दिख रहा है तो वी विल प्रेस के एंड सी द मैजिक. ये पूरा अमाउंट जो है विद कॉमास और इंटीजर्स के साथ में हमें दिख रहा है. अब हमें क्या चाहिए, हमें रुपी सिंबल भी चाहिए तो कुछ याद करने की जरूरत नहीं है दोस्तों. ऑल्ट एच ए एन और देखिए कौन सा टैब खुल गया, हमारे पास सिंबल का टैब खुल गया. आप कौन सा लेना चाहते हैं करेंसी, यू कैन सेलेक्ट दैट. सो वी आर इन इंडिया एंड हमारा रुपया हम सेलेक्ट कर लेते. ओके, एंड द लास्ट थिंग हियर इज ओवरड्यू डेज. इट इज हैविंग इंटीजर्स, डेसिमल पॉइंट्स की जरूरत ही नहीं है, यहाँ पे नहीं होने चाहिए थे. तो इसको करेक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, ऑल्ट एच एंड यू कैन सी 0 and 9 हियर. सो 0 से इंटीजर्स डेसिमल पॉइंट ऐड होंगे, 9 से कम होंगे तो हम 9 की प्रेस करते हैं. Alt H and I press 9. So you can see that 10 has been removed and again I press Alt H and 9. So another 0 has been removed. So are we through? You can use in the chat box. मुझे बार बार आपका फीडबैक की जरूरत पड़ेगी so that I know that you are understanding things and I'm not fast. So please interact and use the chat box to the maximum. Or you can. Very good, sir. Thank you, Ankit, sir. Okay.
Now, since we have structured the data, हम इसको एक क्विक रिकैप कर लेते हैं हमने क्या क्या किया है अभी तक. तो सबसे पहले मैंने कंट्रोल ए प्रेस किया और मैंने डेटा सेलेक्ट किया. उसके बाद मैंने ऑल्ट एच ओ आई से इसको प्रॉपर विड्थ में अरेंज कर दिया. और जब हमें बॉर्डर लगाने होते हैं तो ऑल्ट एच डी एंड डी यू कैन सेलेक्ट द बॉर्डर. अभी ऑलरेडी बॉर्डर है तो आपको इफेक्ट नहीं दिखाई देगा इसका. और फिर हमने क्या किया था, हमने जो डेट फॉर्मेट में जो नंबर्स आ रहे थे उसको हमने डेट में कन्वर्ट किया. मैं एक बार फिर से इसको नंबर फॉर्मेट में चेंज कर देता हूं एंड अगेन आई शो यू हाउ टू कन्वर्ट इट टू डेट. ऑल्ट एच एन एंड देन सेलेक्ट द शॉर्ट डेट फॉर्मेट. ओके, सो नाउ वी मूव अहेड. Now, हमने डेटा फॉर्मेटिंग की बात करी. उसके बाद हम बात करते हैं कि डेटा को टेबल में कन्वर्ट करना क्यों जरूरी. नाउ आप मुझे बोलेंगे सर ये टेबल ही तो है, टेबल में क्या होता है, रो और कॉलम होते हैं. बट क्या एक्सेल इसे टेबल मानता है? क्या एक्सेल की भाषा में हम ये कह सकते हैं कि इट इज अ टेबल? गाइस कैन यू रिप्लाई इन द चैट बॉक्स, इज इट अ टेबल इन टर्म्स ऑफ एक्सेल और इट इज नॉट अ टेबल? No, Divyansh says no, it is not a table. Okay, so Divyansh, not a table. So how we can convert into a table? Can you help me? Don't know. Okay. Pooja, don't worry, we are here to learn only. So, abhi dekhiye, table or table hai ya nahi hai, wo kaise identify karenge, main aapko quickly bata deta hoon. Yes, we have to insert table. Now what happens when you insert the table, तो नई table बन जाएगी. हमें table insert नहीं करना है, हमारे को इसी data को table में convert करना है. तो अगर मैं दिव्यांश की बात मानता हूँ और मैं यहाँ पे insert पे click करता हूँ, let me just clear this. If I click, when I click on this insert and I click on table, so see it is automatically selecting this data into a table. And when I click OK, so this gets converted into a table. But हमने guys एक promise किया था कि आज हम mouse touch नहीं करेंगे. तो मुझे मजा नहीं आया इसको table बनाने में. मैं चाहता हूँ कि बिना mouse के हम table बनाएं. Can anyone help me with that? What is the shortcut key to create a table without using a mouse? Okay, since we are running short of time, so I'll do it myself. And control T is the key. Okay, Manjeet Singh has written control or N and T, alt N and T, that is also an option. And I'm just mentioning the command in the chat box, it is control plus T. So when you click control plus T, it automatically get converted into a table. Aur fayda kya hota hai dosto, aap dekhiye jab hum इस डेटा में थे, विदाउट टेबल वाले डेटा में थे, तो जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको ऊपर जो है सिर्फ हेडिंग दिखाई देगी, यू कैन सी द कॉलम टाइटल्स. बट जब हम इसको टेबल में कन्वर्ट कर लेते हैं, सो व्हेन यू स्क्रॉल डाउन कैन यू सी व्हाट इज हैपनिंग ऑन द टॉप रो. कॉलम में हेडिंग जो है वो आपकी जो टेबल की हेडिंग थी वो मर्ज हो गई है आपके हेडर्स के साथ में. सो यू कैन स्क्रॉल डाउन एंड दिस विल नॉट गो अवे. कैन यू टेल मी व्हाट कैन बी एन अल्टरनेटिव टू दिस? ये हम अगर मैन्युअली करना चाहते हैं तो क्या कमांड होगी इसके लिए, या कौन सा फीचर यूज करेंगे एक्सेल का? समवन कैन जस्ट अनम्यूट ऑल्सो. यस, फ्रीज पैन, मानसी सानिध्य, वेरी गुड. फ्रीज पैन, तो फ्रीज पैन ऑप्शन होता है डेटा के अंदर, सॉरी व्यू में. और जब आप व्यू में जाते हैं तो यहाँ पे आपको मिलता है फ्रीज पैन. फ्रीज पैन क्या करता है, वो आपके रो या कॉलम को फ्रीज कर देता है, ठीक है. बट ये काम आपका टेबल भी कर देती है. ओके, सो दिस इज हाउ वी कैन यूज अ फ्रीज पैन. अब टेबल के फायदे क्या होते हैं? टेबल का फायदा यह है कि जब आप टेबल बना लेते हैं तो एक तो फॉर्मेटिंग ऑटोमेटिकली हो सकती है इसकी. दूसरा चीज यह है कि जब हमको टोटल लेना है यहाँ पर, तो आपको
Alt and equals to when you press, you get a total. Alt plus is equal to is for sum. Now, if I want to add any data, अगर मैं इसमें कोई डेटा ऐड करता हूँ, पहले मैं आपको अनस्ट्रक्चर्ड डेटा में कोई डेटा ऐड करके बताऊंगा, फिर हम टेबल पे आएंगे. सपोज दिस रो आई एम जस्ट कॉपिंग इट, ये मैंने कॉपी कर दिया और यहां मैंने ये मैंने सम का फॉर्मूला लगाया है और ये रो जो है ये मैंने कॉपी करी. सी आई हैड पुट द सम फॉर्मूला, जो हमारी ओरिजिनल टेबल थी हमने वहां तक सिलेक्ट किया था, उसके बाद हमने कुछ रो इंसर्ट करी, एक रो मैंने इंसर्ट करी, मैं कुछ और रो इंसर्ट करता हूं. तो आप देखेंगे कि जब मैं रो इंसर्ट कर रहा हूं तो ये जो टोटल है ये चेंज नहीं हो रहा है. व्हाई? बिकॉज जो हमने रेंज सेलेक्ट कर रखी है वो रेंज चेंज नहीं हो रही. यही चीज हम टेबल में करके देखते हैं. नाउ आई एम गोइंग टू ड्रैग दिस and I'm going to insert some new rows here. Can you see that the total has changed? Hamari original total thi 3,86,88,384 and here you can see that it has changed to 3,94,31,804. And again, we should convert this into proper number format. So again, the key is Alt H and K. Okay. Now, after teaching you so much, now I come to pivot tables. जो आज हमारा main important topic है, हम उसपे आते हैं. Any doubt, anyone till here? Because this is a virtual session, so I need to keep asking you. So just reply in the chat box. Is anyone has any? No, very good. So okay. We can do one thing. Yes. The students are requested to please raise your hands, and we will unmute you that time. Sure. Yes, that is a better. That will be much better. Correct. Okay. So if no one raised hand, then I assume that everything is going fine, and I'll proceed further. Or Jesse hand is dikhing, so I'll stop. And Mohit, you can help me with that. अगर आपको कोई सर डेफिनेटली यस थैंक यू ओके. नाउ द नेक्स्ट थिंग दैट वी आर गोइंग टू लर्न हियर एंड यू आर ऑल हियर फॉर इज पिवट टेबल. नाउ व्हाट व्हाई डू वी नीड अ पिवट, व्हाई कैन नॉट वी जस्ट डू विद द टेबल एंड विद द फिल्टर्स एंड ऑल दिस थिंग, व्हाई डू वी रिक्वायर अ पिवट टेबल एंड व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ पिवट टेबल. बिकॉज जब भी हम कोई चीज सीखना चाहते हैं तो उसके पीछे व्हाई इंपॉर्टेंट होता है. अगर हम व्हाई को समझ लेते हैं तो चीजें इंटरेस्टिंग हो जाती है और हमें समझने में और सीखने में मजा आता है. तो अगर आपके प्रिंसिपल आपके जिस जहां आप आर्टिकल शिफ्ट कर रहे हैं आपके चार्टेड आपको ये बोलते हैं कि इस डेटा में मुझे ये पता करना है कि जो मेरे डिफरेंट क्लाइंट्स हैं डिफरेंट लोकेशन में, आप देख सकते हैं अलवर किशनगढ़ जयपुर अलग अलग जगह पे ये क्लाइंट्स का डेटा इकट्ठा हुआ है. अगर हमें इनको सॉर्ट करना है और वो चाहते हैं कि आप उनको ये प्रेजेंटेशन दो कि कौन से लोकेशन से कौन कौन से क्लाइंट का कितना पैसा अभी बाकी है, कितने बिल रेज हो गए हैं और कितने अमाउंट ड्यू है और कितने डेज से ड्यू है, तो आप गाइस कैसे कर सकते हो? इसमें आपको कितना टाइम जाएगा? इफ यू हैव टू डू इट मैन्युअली थ्रू द यूज ऑफ टेबल एंड फिल्टर, आपको बहुत सारे मल्टीपल फिल्टर्स लगाने पड़ेंगे, अलग अलग टेबल्स बनानी पड़ेगी और ये सारा काम पिवट टेबल सिर्फ एक ही टेबल आपका सारा काम का सोल्यूशन बना दे. तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि कैसे पिवट टेबल हम क्रिएट कर सकते हैं. ऑलरेडी मैंने एक पिवट टेबल क्रिएट कर रखी है. तो पिवट टेबल में होता क्या है कि आपका जो डेटा है वो समराइज फॉर्म में आ जाता है. पिवट इज नथिंग बट अ समरी ऑफ द डेटा एंड इट एक्सट्रैक्ट द डेटा फ्रॉम द
table or it present it the data in a summarized form. So basically आज जमाना जो है वो मैनेजमेंट रिप्रेजेंटेशन का है. हम ऑडिट भी करते हैं तो फाइनली वी आर प्रेजेंटिंग द डेटा टू द मैनेजमेंट एंड सीएस आर शुड बी अ बेटर प्रेजेंटर. काम हम करते हैं, मेहनत हम करते हैं, रात रात भर जगते हैं हम मैन, और एमबीएस जो होते हैं वो डेटा प्रेजेंट करते हैं और मजे वो ले जाते हैं, क्रेडिट वो ले जाते हैं. ऐसा नहीं होना चाहिए दोस्तों. हम इतनी मेहनत कर रहे तो हमारा क्रेडिट हमारे पास ही रहना चाहिए, और वो क्रेडिट दिलाने के लिए प्राइवेट टेबल आपको बहुत मदद कर सकता है. चलिए देखते हैं प्राइवेट टेबल बनती कैसे है. तो मैं इसी डेटा पे आई विल क्रिएट अ न्यू प्राइवेट टेबल. कैन एनीवन टेल मी व्हाट इज द शॉर्टकट टू क्रिएट अ प्राइवेट टेबल इन द चैट बॉक्स? हाउ डू यू क्रिएट अ प्राइवेट टेबल? ओके, सो इट इज Alt N V. Okay, that is one shortcut. There is one more way. See, in Excel there are so many ways of doing the same thing. तो पूजा ने जो बताया वो भी ठीक है. और एक और फॉर्मूला होता है Alt D P. This is again a method to create a pivot table. Alt D and P. So when you press, when you hit this key, you can see that a field, a label is showing here. ठीक है, और यहाँ पे कुछ pivot table की fields आपको दिखाई दे रहे हैं. जो भी आपका table था वो अब आपको columnar form में यहाँ पे show हो रहा है. Now आपको करना क्या है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि what is the objective of creating a pivot table. What is the objective of creating a pivot table? We want to get the summarized information. The management want the information in a very summarized manner. तो हमें क्या क्या summary चाहिए वो हमारे को पता होना चाहिए, और उसके accordingly we can have so many layouts in the pivot table. So first I am selecting the name and I am dragging and putting in the row. अब देखिए चार आपको यहाँ पे area दिखेगा. एक filter है, एक column है, एक row है, एक value है. सबसे पहले हमने जो जो हमारे कॉलम हेडिंग्स थी टेबल में उसमें से नेम उठाया और मैंने रो में डाल दिया. नेम से हमें ये पता पड़ेगा कि कौन कौन सी पार्टीज हैं. उसके बाद हम बात करते हैं प्लेस की, और मैं प्लेस को ऊपर पुट कर देता हूं और नेम को अभी हटा देता हूं. ठीक है, क्योंकि आपके मैनेजर, आपके चार्टेड ने, आपके प्रिंसिपल ने आपसे पूछा था कि मुझे लोकेशन वाइज बता दो कि किस लोकेशन से कितना अमाउंट ड्यू है. तो विद इन अ फ्रैक्शन ऑफ मिनट आपने क्या किया, आपने पिवट टेबल बनाई और रो में डाल दिया एरिया लोकेशन और उसके सामने डाल दिया अमाउंट. अब जब ये देखा मैनेजमेंट तो उन्होंने बोला कि अच्छा ये तो अच्छा करा आपने बता दिया कि कौन कौन सी लोकेशन से, जैसे अजमेर से हमारे पास अमाउंट जो ड्यू है इसको हम फिर से फॉर्मेट कर लेते हैं और ऑल्ट एच एंड एन. Alt-H-A-N. Okay, so I would request any of the students, Pooja or someone, if whatever I'm speaking, the formulas, the shortcut keys, if you can mention in the chat box for the benefit of the students. So it will be interactive also and it will be helpful for all. So हमने जो command काम में लिए है यहाँ पे shortcut key वो Alt-H-N और ये rupees में convert हो गया. अब आप easily management को बोल सकते हो कि सर अजमेर से 1,50,00,000 रुपए आने हैं, अलवर से 43 लाख आने हैं, जयपुर से 70 लाख आने हैं और किशनगढ़ से 1,28,00,000 आने हैं. इसके बाद आपसे बॉस पूछेंगे अच्छा ये तो बता दो कि कौन कौन सी पार्टी से कितना लेना. तो अब आपको नाम चाहिए. अब आप क्या करेंगे, नेम को सेलेक्ट करके और रो में डाल. नाउ सी द मैजिक ऑफ पिवट टेबल. इसने क्या किया, इसने लोकेशन के बाद आपको पार्टीज के नाम इसका ब्रेकअप दे दिया, इस अमाउंट का ब्रेकअप दे दिया. अगर आप इसको सेलेक्ट करके और नीचे सम, आपको बॉटम में सम दिख रहा है उसको चेक करेंगे तो 1,58,88,123 इज मैचिंग विद द सम टोटल. सो दैट इज द ब्यूटी ऑफ पिवट टेबल. अलवर का ब्रेकअप आ गया, जयपुर का ब्रेकअप आ गया, किशनगढ़ का ब्रेकअप आ गया. ओके, हम ये जानना चाहते हैं कि सर ये कब से पैसा ड्यू चल रहा है या ये कब ड्यू हो गया. तो अब हम क्या करेंगे, चलिए अभी तक हमने ये देखा कि मैं यहां से फील्ड उठा रहा था और नीचे रो में ड्रॉप कर रहा था. अब मैं ड्यू ऑन को भी नीचे ड्रॉप कर देता.
तो गाइस आपको ये पता पड़ रहा है कि अल्फा स्टोर्स से 30 डेज में इतना पैसा ड्यू है 4,47,000, 90 डेज से इतना पैसा ड्यू चल रहा है। बट इससे देख के कुछ मजा नहीं आ रहा, इसको थोड़ा सा और इंटरेस्टिंग बना सकते हैं टेबल को। तो हम क्या करते हैं, हम इस पिवट टेबल को कॉलम्स में ले जाते हैं। और नाउ कैन यू सी व्हाट हैज हैपेंड, जैसे ही हमने इसको कॉलम में उठा के पटक दिया तो हमारा डेटा अक्रॉस द टेबल स्प्रेड हो गया और कॉलम वाइज अब आप ज्यादा अच्छे से प्रेजेंट कर पा रहे हो मैनेजमेंट को कि सर 30 डेज में इतना अमाउंट ड्यू है, 60 डेज में इतना अमाउंट ड्यू है, 90 डेज में इतना अमाउंट ड्यू है और मोर देन 90 डेज में इतना अमाउंट ड्यू है और दिस इज द ग्रैंड टोटल, राइट। अच्छा अब एक जना खाली रह गया फिल्टर, उसको हमने खाली छोड़ दिया, उसको अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब एक काम करते हैं, हम प्लेस को फिल्टर में ले जाते हैं, हम प्लेस को फिल्टर में ले जाते हैं। तो उसे होगा क्या, जब हम प्लेस पे क्लिक करेंगे यू कैन सी ऑल ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे नीचे एक टिक बॉक्स आ रहा है, चेक बॉक्स आ रहा है सेलेक्ट मल्टीपल आइटम्स। जब आप उस पर टिक करेंगे तो आपके पास सारे ऑप्शन आ जाएंगे, अजमेर, अलवर, जयपुर एंड किशनगढ़। अब मुझे चाहिए कि सर मैं तो जयपुर ही देखना चाहता हूँ कि जयपुर की एजिंग क्या है, एजिंग रिपोर्ट क्या है जयपुर से। तो यू कैन सी दैट जयपुर में देयर आर थ्री पार्टीज, बॉम्बे इंटरनेशनल, हरियाणा सिल्क्स कॉर्पोरेशन एंड सुरेश चंद ज्वेलर्स, जिसका 30 डेज में इतना पैसा बाकी है, 90 डेज का इतना ड्यू है और मोर देन 90 डेज इतना ड्यू। मे ऑल्सो डबल टिक ऑन एनी डेटा फॉर डिटेल, यस। तो सौरभ ये बोल रहे हैं कि सर हम फिल्टर लगाने की जगह ये भी कर सकते हैं कि हम डबल क्लिक भी कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि डबल क्लिक करेंगे तो क्या होगा। सो व्हेन यू डबल क्लिक ऑन दिस कंपनी, लेट मी जस्ट रिमूव दिस अगेन एंड पुट इट हियर ओनली। अभी हम इसको हटा देते हैं। यहाँ अगर आप अल्फा स्टोर्स का इस अमाउंट का ब्रेकअप चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, डबल क्लिक करेंगे इस पे और आपको ये खुल जाएगा। एक सेकंड, उससे पहले हमारे को लेआउट पे जाना पड़ेगा। इस टेबल को हम और कैसे इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, तो जब आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा डिजाइन का और रिपोर्ट लेआउट पे हम सेलेक्ट करेंगे शो इन टेबुलर फॉर्म। तो अजमेर के सामने अल्फा स्टोर्स दिख रहा है और ये अमाउंट दिख रहा है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो सौरभ ने जैसे बताया था कि आप क्लिक करते ही हमारे पास जितना भी उस पार्टी की जो जो बिलिंग करी है हमने, वो एक अलग से नई शीट क्रिएट हो जाएगी और हमको चेक करना है कि ये अमाउंट सही आ रहा है क्या। तो हम यहाँ पर एक सम लगा लेते हैं एंड सम फॉर्मूला इज ऑल्ट इक्वल्स टू। तो हमने जब सम लगाया तो हमें पता पड़ गया कि ये 17,87,194 अमाउंट आ रहा है और हम पिवट से चेक कर लेते हैं, यहाँ पे भी 17,87,194 अमाउंट आ रहा है। सो यू क्लिक ऑन एनी पार्टी एंड ऑन द अमाउंट यू क्लिक एंड यू विल बी एबल टू सी द डिटेल्स ऑफ दैट पर्टिकुलर पार्टी। यहां तक चीजें क्लियर है सबको? Is the speed okay, Mohit? Yes. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Thank you. Thank you. ठीक है। तो देखिए पिवट टेबल का आपने यूज देखा, आपने देखा कि हम कैसे रिपोर्ट्स जनरेट कर सकते हैं। और एक इंटरेस्टिंग सी चीज जो पिवट के साथ में बताना चाह रहा था वो है स्लाइसर। अब क्या होता है कि हमें अभी तो डेटा जो दिख रहा है वो सारे सबका दिख रहा है, अजमेर, अलवर, जयपुर और किशनगढ़, ये चारों का डेटा एक साथ दिख रहा है। लेकिन मैं चाहता हूं कि मुझे सिटी वाइज या लोकेशन वाइज सिर्फ जो लोकेशन मैं सेलेक्ट करूं वही डेटा मुझे दिखे। तो हम क्या कर सकते हैं, उससे हम स्लाइसर की हेल्प ले सकते हैं। स्लाइसर से आपको प्रॉपर डेटा जो है आप अपने इच्छा के अनुसार डेटा सेलेक्ट कर सकते हो, यू विल बी एबल टू चूज द डेटा एज पर योर विश। बट ये स्लाइसर आएगा कहां से, उसके लिए हम जाते हैं पिवट टेबल एनालाइज और यहां पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा इंसर्ट स्लाइसर का। यू
You can see this data, this slicer here. This is the insert slicer. When you click on this, what happens? आप क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया, वो आपसे पूछ रहा है कि आपको क्या स्लाइसेस क्रिएट कर रहे हैं करने हैं। हम जब स्लाइस की बात करते हैं तो क्या याद आता है आपको? स्लाइस, चीज स्लाइस होते हैं, सैंडविच में स्लाइसेस होते हैं, ब्रेड के स्लाइसेस होते हैं, तो एक्सेल भी आपको स्लाइस देता है, ठीक है। अब देखिए, हम नेम सेलेक्ट करते हैं, हम प्लेस सेलेक्ट करते हैं और हम ओके क्लिक करते हैं। ये हमारे पास दो स्लाइस आ गए। एंड व्हेन यू क्लिक हियर ऑन अजमेर, सी व्हाट हैपेंस, दिस स्लाइसर आर कनेक्टेड विद द पिवट टेबल। और जैसे हम अजमेर पे क्लिक कर रहे हैं तो ओनली द पार्टीज विच आर बिलोंगिंग टू अजमेर रीजन, उन्हीं के नाम हाईलाइट हो रहे हैं यहाँ पर। अल्फा स्टोर्स, मास इनोविजन, S. Kumar and Sons and Surat Sarees. When you click on Mass Innovation, so you can see that the amount is changing. When you click on S. Kumar, यहाँ पे देखिए amount change हो रहा है। जब आप Surat Sarees पे click करेंगे तो यहाँ पे देखिए amount change हो रहा है। और अगर आप देखना चाहते हैं कि अंदर भी data change हो रहा है नहीं हो रहा, तो मैं आपको यहाँ पे इसको expand कर देता हूँ। और अब आप देखिएगा, हमें क्या करना पड़ रहा है, बार बार जाके और एक्सपैंड करना पड़ रहा है। इसकी जगह हम एक काम कर सकते हैं, हम राइट क्लिक करते हैं टेबल पे और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है एक्सपैंड और कोलैप्स। और यहाँ पे हम जब करेंगे एक्सपैंड एंटायर फील्ड, तो ये ऑटोमेटिकली सारी फील्ड जो है वो एक्सपैंड हो जाएगी। सी, यू वुड बी एबल टू सी द एंटायर फील्ड and whatever invoices are belonging to that particular customer, you will be able to see that. So this is the magic of slicer. आपने S. Kumar पे क्लिक किया, automatically invoice के number change हो गए, automatically amount change हो गया। आपने Surat Sarees पे क्लिक किया तो automatically ये सब data change होता जा रहा है। ऐसे ही मैं जयपुर जाके अगर पता करना चाहता हूँ तो जयपुर की parties हमें अभी नजर आ रही है, Bombay International, Haryana and Suresh। बॉम्बे पे क्लिक करेंगे तो यू कैन सी द डेटा ऑफ पार्टीज बिलोंगिंग टू जयपुर। सो दिस इज द ब्यूटी ऑफ स्लाइसर। अच्छा, अगर हम स्लाइसर में ड्यू ऑन को भी ऐड कर देते हैं तो उससे देखिए क्या होगा। व्हेन यू वांट टू ऐड, अच्छा यहां से हम अगर इस पे क्लिक करेंगे क्रॉस बटन पे, तो ये स्लाइसर जो है वो हट जाएंगे और आपका डेटा जो है वो बैक टू नॉर्मल आ जाएगा। मैं इसको एक बार कोलैप्स कर देता हूं डेटा को। दिस इज आवर ओरिजिनल डेटा। अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं इसमें ऐड कर रहा हूं ड्यू ऑन, एक और स्लाइसर हमने ऐड कर दिया और हम ओवरड्यू डेज को भी ऐड कर देते हैं। सो नाउ यू कैन सी दैट okay, I'm adding this due on and overdue days also in the slicer. और अब आपके सामने दो स्लाइसर और आ गए। अब हम 30 पे क्लिक करते हैं तो देखिए अब आपको वो invoices दिख जाएंगी हर एक रीजन से जो 30 डेज में ड्यू हो रही है। अगर आप 60 पे क्लिक करेंगे तो आपको 60 वाली डिटेल्स आ जाएंगी। अगर आप 90 पे क्लिक करते हैं तो 90 डेज वाली आ जाएंगी। अगर आप मोर देन 90 पे क्लिक करते हैं तो मोर देन 90 डेज आपको शो हो जाएंगे। अब यहाँ पर भी क्या हो रहा है कि हर इनवॉइस के बाद ये मुझे एक सब टोटल दे रहा है जिसकी मुझे अभी जरूरत नहीं लग रही। हर पार्टी के इनवॉइस के नीचे एक सब टोटल आ रहा है। आई वॉन्ट टू रिमूव दिस सब टोटल। हाउ कैन वी डू इट, इज इट पॉसिबल?
क्या हम इस सब टोटल को हटा सकते हैं? आइए देखते हैं। तो उसके लिए आप अगेन डिजाइन में जाएंगे और यहाँ पे सेकंड जो ऑप्शन आ रहा है वो आ रहा है ग्रैंड टोटल का, ग्रैंड टोटल। एंड व्हेन यू क्लिक ऑन दिस, दिस इज द ऑप्शन हियर। व्हेन क्लिक हियर, इट गिव्स यू एन ऑप्शन ऑफ फॉर रोज एंड कॉलम्स, ऑन फॉर रोज एंड कॉलम्स, ऑन ओनली फॉर रोज, ऑन ओनली फॉर कॉलम्स ओनली। तो हम इसको अभी ऑफ कर देते हैं। तो अभी देखिए, सॉरी, सब टोटल्स यू हैव टू गो एंड देन डू नॉट शो सब टोटल्स। तो अब आप देखेंगे कि सब टोटल्स जो है वो चले गई। सो दिस इज हाउ यू कैन यूज द स्लाइसर। बट ये स्लाइसर जो है जिसमें डेज और डेट्स आ रही हैं, वो इतना इफेक्टिवली हमारे को डेटा भी प्रेजेंट नहीं कर रहा है। हम चाहते हैं कि हम इसको एक टाइमलाइन में हमारे को अगर दिख जाए, ठीक है। तो मैं नेक्स्ट कंसेप्ट इंस्टीट्यूट कर रहा हूँ यहाँ पर टाइमलाइन की। इंसर्ट पे जाएंगे और टाइमलाइन पे क्लिक करते हैं। Let me come to the original data and show you here. सी, आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर, जब हम ये पिवट टेबल बनाएंगे तो हम कैसे डिसाइड करेंगे कि मुझे क्या चीज कॉलम में रखनी है, क्या चीज फिल्टर में रखना है, क्या रो में रखना है, क्या वैल्यू में रखना है। तो इसका कोई सेट आंसर नहीं है, कोई सेट रूल नहीं है। जिस तरीके से डेटा आपको प्रेजेंट करना है, आप उस तरीके से यहाँ पर चेंजेस कर सकते हैं। एंड यू कैन एक्सपेरिमेंट ऑलवेज। आप एक्सपेरिमेंट करके देखो कि मुझे जब मैं चेंजेस कर रहा हूँ तो डेटा कैसे प्रेजेंट हो रहा है, और इट विल बिकम वेरी इंटरेस्टिंग। तो डिफरेंट ऑप्शंस यू गेट व्हेन यू पुट द अमाउंट डिफरेंटली। अगर आपको सिर्फ ये देखना है कि कितने इनवॉइसेस हैं, आपको अमाउंट से मतलब नहीं, आप सिर्फ इनवॉइसेस देखना चाहते हैं, तो आप सम की जगह काउंट पे जा सकते हैं। सो यू विल बी एबल टू सी कि, मैं इसको थोड़ा सा बेटर कर देता हूँ, हाँ, अजमेर में अल्फा स्टोर से 4 इनवॉइसेस ऐसे हैं जो 30 डेज में ड्यू हैं, 15 इनवॉइसेस ऐसे हैं जो 90 डेज में ड्यू हैं, टोटल इनवॉइसेस 19। अब आप ये जानना चाहते हैं कि 4 इनवॉइसेस कौन से हैं, तो आप इस 4 पे क्लिक करें और आपको ये चारों इनवॉइसेस की डिटेल आ जाएगी। सो दैट इज द ब्यूटी ऑफ दिस वेरी इंपॉर्टेंट टूल, एक्सेल टूल, पिवट टेबल। Okay, we come to timeline. See, timeline के लिए आपके पास एक element होना चाहिए pivot table में, वो है invoice. अब जैसे ही आप, if you can observe, जैसे ही मैंने ये invoice की date put करी है pivot table में,
मैं एक बार वापस से हटा के वापस से पुट कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे इनवॉइस डेट पुट कर दी और मैं इसको ओरिजिनल अमाउंट पे ही लिया था, सम पे ही लिया था। जैसे मैंने यहाँ पे डेट को डाला है तो यहाँ पे आप देखो ये ऑटोमेटिकली मंथ्स शो कर रहा है, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर। तो अल्फा स्टोर्स का सितंबर में इतना ड्यू है अमाउंट, इतने दिनों से ओवर ड्यू है, अक्टूबर में इतना अमाउंट ड्यू है, इतने दिनों से ड्यू है, नवंबर में इतना ड्यू है, इतने दिनों से ड्यू है और दिसंबर में। सो यू आर गेटिंग द डेटा स्प्लिट इन द मैनर, इन द मैनर ऑफ मंथ्स। बट आप चाहते कि सर हमें मंथ्स नहीं चाहिए, हमें तो सिर्फ डेट वाइज चाहिए डेटा, तो आप क्या कर सकते हैं, आप जब डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डेट्स भी आ जाएगी, बट हम चाहते हैं कि डेटा डेट वाइज ही आए। तो जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आप उस समय इसको हटा सकते हैं, यहां से रिमूव करा हमने तो देखिए मंथ हट गया और डेट वाइज हमारे पास अमाउंट आ रहा है सारा, क्योंकि बाय डिफॉल्ट एक्सेल मंथ भी लेता है और अमाउंट डेट भी लेता है। ओके, नाउ सिंस वी आर हैविंग अ शॉर्टेज ऑफ टाइम, तो मैंने आपको ये चीज से सारी बताई है। एक बार हम फटाफट से स्लाइसर टाइमलाइन को देख लेते हैं। सो आई विल जस्ट इंक्लूड दिस डेट हियर एंड व्हेन यू क्लिक ऑन पिवट टेबल एनालाइज, और यहां पे अब आप इंसर्ट टाइमलाइन करते हैं और इनवॉइस डेट पे क्लिक करते हैं, ओके करते हैं, सी दिस, यहां एक टाइमलाइन क्रिएट हो गई हमारे पास और यहाँ मंथ्स आ रहे हैं। अब आप जिस मंथ पे क्लिक करेंगे आपको उसकी डिटेल शो हो जाएगी। ओके, यू हैव टू सी दैट, और ये आपको डेटा यहाँ पे रिफ्लेक्ट होता जाएगा। टाइमलाइन इज नॉट वेरी यूजफुल हियर बिकॉज वी आर ऑलरेडी हैविंग द डेटा, इतना ज्यादा हमारे लिए काम का नहीं है। जो हमारे लिए इम्पोर्टेंट है वो ये है कि हाउ यू कैन प्रिपेयर अ बैलेंस शीट एंड पीएनएल विद द यूज ऑफ ट्रायल बैलेंस। तो आई विल क्विकली कवर इट, मैं आपको आइडिया दे दूंगी कि बनाना कैसा है, बिकॉज ऑफ शॉर्टेज ऑफ टाइम विल नॉट बी एबल टू डू इट, बट मैं आपको एक ब्लूप्रिंट दे दूंगा कि कैसे आप बना सकते हैं। सी फॉर दैट व्हाट यू हैव टू डू इज यू हैव टू इंपोर्ट द ट्रायल बैलेंस फ्रॉम टैली और एनी अदर ईआरपी सिस्टम, और आपको ग्रुपिंग करनी पड़ेगी। ये जितने भी अकाउंट दिख रहे हैं ये लेजर्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट लेजर्स वी आर हैविंग, और उसको हमने क्या किया है, उसको डिवाइड कर दिया है एसेट में, लाइबिलिटी में, इनकम में और एक्सपेंस में। बेसिकली इन अ फाइनेंशियल स्टेटमेंट देयर आर ओनली टू थिंग्स, एसेट एंड बैलेंस शीट, बैलेंस शीट एंड पीएनएल, इनकम स्टेटमेंट एंड योर फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो जो भी आइटम्स होते हैं हमारे, हम ब्रॉडली उनको या तो एसेट लाइबिलिटी या इनकम और एक्सपेंस में क्लासिफाई कर सकते हैं, फिर उनकी ग्रुपिंग कर सकते हैं कैपिटल लोन अलग अलग एसेट और लाइबिलिटी या इनकम एक्सपेंडिचर में, और फाइनली उनका जो बैलेंस है और जो नेट अमाउंट है वो हम यहाँ पे लिख देंगे, और उसका डेबिट है या क्रेडिट है, और वो फाइनली कौन से कॉलम में जाएगा, कहाँ जाएगा, बैलेंस शीट आइटम है या पीएनएल आइटम है, उसको हम बाइफर्केट करते हैं। उसके बाद आपको करना क्या है, ऑल्ट डी पी एंड अगेन यू विल क्रिएट अ पिवट, और आपके सामने देखिए वापस से हेडिंग्स आ गई हमारे पास सारी। हम सबसे पहले सेलेक्ट करेंगे एसेट और लाइबिलिटी, तो आपको चार आइटम जो मैंने बताए थे, एसेट, एक्सपेंस, इनकम और लाइबिलिटी शो हो रही है। फिर हम सेलेक्ट कर लेंगे ग्रुपिंग, तो उसके अंदर के ग्रुप आ गए, एसेट को हम डिवाइड कर रहे हैं करंट एसेट, फिक्स एसेट और इन्वेस्टमेंट में, एक्सपेंसेस में इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं, सेल्स हैं, लाइबिलिटीज हैं। देन हम अकाउंट्स को ले जाते हैं और हम नेट अमाउंट को ले लेते हैं और बैलेंस शीट और पीएनएल
भी हमने डाल दिया और इसको हम एज अ फिल्टर यूज करें. सो गाइज यू कैन सी दैट इन अ स्पेन ऑफ वन मिनट वी कैन क्रिएट अ बैलेंस शीट एंड पीएनएल यूजिंग पिवट टेबल. अगर हम यहां पे सिर्फ बैलेंस शीट सिलेक्ट करेंगे सो यू विल एबल टू सी एसेट एंड लाइबिलिटी एंड यू कैन सी देयर इज अ डिफरेंस हियर. ये जो टोटल आ रहा है मैं इसको पहले कन्वर्ट कर देता हूं. एसेट का टोटल आ रहा है 82,96,310 and liabilities total are 80,78,628. Can anyone tell me what is the difference? What the difference is representing? ये जो difference है, it is nothing but your profit and loss. उसको मैंने अलग से रखा था, वो आपका PNL है. और अगर मैं filter में यहाँ पर PNL select करता हूँ, so you can see income and expense and you can drag it. मतलब अगर आप चाहते कि income ऊपर आनी चाहिए और expense नीचे आना चाहिए तो बस आप इसको select करें यहाँ से और आप सीधा सा drag कर दें तो income और expense. Okay, so this was all from my side on pivot table and now I am open for any question answer if you have. We can take that because we have are having a paucity of time. Yeah, the student can raise your hands. We will unmute you to ask the question from the learned speaker, Alok sir. Is there any questions, any doubts? The session was very knowledgeable and we will share you the slides. You can also try by yourself again. Also, the video will be posted at the website of Kishangad, ICA.Kishangad.in. I think we are getting a good feedback other than queries. That's all, many of that. We I thank all the members who are a part of this and who are listening to me. Thank you for joining in and listening. We are getting amazing session replies. Sir. Good. Sir, who has been a motivation to me to work hard. I have learned a lot from you, sir. There are so many senior members. I can see Ambani sir is also there. So thank Ambani sir. Young chartered accountants have also joined us, Sanidhya. And we have lovely students also. So it was if you want to learn, sir, there is a query. If you want to learn about Excel and other features, from where we can learn, I can suggest you for this. Follow the channel of sir. Excel word. Many more. We will definitely call you for more sessions, sir. Thank without you. Taking much time, we are already cross our limit. I would like to request Ankit Somani ji to please give word of thanks to all the chairmen, all the guests, and the both the speakers of the session. Thank you, Mohit. Thank you. It was indeed a great session, as always. मेरे ख्याल से मैंने आलोक भाई को तो पहले सुन रखा है लेकिन हर्षा जी से तो पहली बार इंटरेक्शन हुआ. इट वाज वेरी वेरी नाइस सेशन, वेरी इंटरेक्टिव आल्सो एंड बिलीव मी इवन देयर वर मेनी ट्रिक्स व्हिच आई वाज आल्सो नॉट नोइंग अबाउट एक्सेल. वेरी गुड सेशन ओवरऑल. सचिन जी सर, जयदिनेन सर, ओवरऑल बहुत ही अच्छा सेशन रहा. मैं अगेन सबकी तरफ से धन्यवाद ज्ञापित करना चाहता हूँ, साकेत जी, नितिन जी, बहार मैडम, मोहित जी, सभी लोग की तरफ से. It was very very nice session और हम आशा रखते हैं कि दोबारा ऐसे interactive sessions for the benefit of student society ऐसे जरूर हम कराते रहेंगे. With this, जय हिंद, जय ICI, best of luck to all of you, keep safe, keep healthy, best of luck. Now I'm sharing my screen to all of you. We are having a certificate appreciation for Nilesh Gupta sir, is the chairman of CIRC. Devendra Somani sir, he is past chairman and RCM of CIRC. Am I audible? Yes. Alok Sethi ji, the learned speaker for today's session.
सी अभिषेक शर्मा जी एक्स ऑफिशियो मेंबर एंड चेयरमैन फॉर दिस सेशन, सी हर्षा जैन मैम शी इज द फर्स्ट सेशन स्पीकर एंड टेकन वेरी गुड सेशन ऑन ऑटोमेशन ऑफ टेक्नोलॉजीज, एंड सचिन जैन सर इज ऑलवेज काइंड टू द किशनगढ़ ब्रांच एंड द सिकासा मेंबर फ्रॉम राजस्थान, दिनेश सर द डायनेमिक ट्रेजरर ऑफ आरसीएम एंड आरसीएम ऑफ सीईआरसी. दैट्स ऑल. We want all of you to please be keep yourself safe and healthy from this pandemic. Thank you all. Thank you for the patience hearing. Yes, you will also receive any certificate. You will get your CP if you are a CE member, and definitely we will try to give our virtual certificates to all the participants here. Thank you all. Keep safe, keep healthy. Bye.